Floppy andere me. इस साल गर्मी के मौसम में इतनी तेज थी कि काजर शक्ल की आइसक्रीम चुकने से पहले ही पघल जाती थी। दिन के वक्त तमाम खरगोशों पानी में रहकर ठंडे ठंड के हासिल करते थे और रात को बाहर खेमों में सोते थे। फ्लॉपी भी बाहर सोना चाहता था। तुम्हें बिल्कुल अकेले में डर तो नहीं लगेगा? अब्बा ने पूछा। मैं जरा नहीं डरूंगा, फ्लॉपी ने बहादुरी से कहा। तीन मजबूत खरगोशों और एक पुराने कंबल से खेमे बन गया। उसको कड़ा करना इतना आसान नहीं था, लेकिन फ्लॉपी को ये काम आता था। तुम्हें बिल्कुल अकेले में डर नहीं लगेगा? अम्मा ने पूछा। मैं जरा नहीं डरूंगा, फ्लॉपी ने बहादुरी से कहा। जल्दी से सोने का वक्त आ गया। अम्मा ने फ्लॉपी को टॉर्च और बहुत सारी से अब कुछ करना चाहे, फ्लॉपी ने सोचा। यहाँ खेमे में मिट्टी का जर का मज़ा ही कुछ और था। इसमें खतरों और चिट्टियों का मिला जुला रंग था। फ्लॉपी ने अपनी हेरों वाली टोपी पहन ली। अब उसको कोई भी शख्स नहीं दे सकता। फ्लॉपी ने टॉर्च को तिक्के के पोंछे और कंबल के अंदर चमका। अपने बनियों और मुंह के अंदर भी रोशनी डाली। उसने रोशनी और साए से जानवर और यमुना इतना में एकदम टॉर्च की रोशनी खत्म हो गई और अब खेमे पहले जैसा नहीं लग रहा था। हर आवाज भी फर्क महसूस हो रही थी। रात तरह तरह के खरगोशों भर गई थी। औलों की चीखे हू मेंढक कड़ आनाया। शायद बिल्ली मेंढक बनने की कोशिश कर रही थी। एक बहुत बड़ी से बिल्ली जिस दांत लोमड़ी की तरह हो। फ्लॉपी इस अब शोर बरसत नहीं हो रहा था। उसने अपने कान बंद कर ले। मफ्ता उस को एक तार एक सया नजर आया और फिर एक दूसरा। वो उसकी तरफ आ रहे थे और बाहर लंबे
बड़े होते जा रहे थे। मदर, फ्लॉपी ने आहिस्ता से कहा, अंधेरा मुझे काने आ रहा है। वो कमर के अंदर घुस गया, अंदर ही अंदर, लेकिन अंधेरे अंधेरे साए भी और उसकी तरफ बढ़ रहे थे। फ्लॉपी चीखना और तूफान की तरह खेमे से निकल भागा। वो एक जंगल लग रहा था। अंधेरे मुझे लेने आ रहा था, फ्लॉपी ने उसकी बड़ी। अब सब ठीक हो जाएगा, अब्बा ने उसको तसली दी। हम तुम्हारे साथ खेमे में रहेंगे। हमें नींद नहीं आ रही थी, इसलिए हम बाहर निकल आए, अम्मा ने कहा। और फिर हमने एक जंगल दिया तुम्हारे खेमे से भागते हुए देखा। जाहिर है हम समझे के वो तुम हो। अब्बा ने शीही बकार दी। वो लेकिन तुम्हारे गिटने तो काम रहे थे, अम्मा उन्हों याद लाया। लोपी ने जोरदार कफका लगाया। जंगल दियो जैसा कोई चीज भी नहीं है। फिनिश।